ये लड़की पक्का अंबानी को रोड पर लाकर ही मानेगी। दरअसल ये अंबानी की सबसे छोटी बेटी होती है। ये सांपों से बहुत ही ज्यादा प्यार करती है, लेकिन एक दिन इसका सांप का बच्चा किसी वजह से मर जाता है तो ये लड़की बहुत ही ज्यादा उदास हो जाती है। लेकिन अंबानी से इसकी उदासी देखी नहीं गई और इससे बोलते हैं, बेटा मैं तुम्हें वो सांप तो नहीं दे सकता, लेकिन उसके जैसा लॉकेट बनवा कर दे सकता हूँ। और अंबानी जी इसको एक बहुत बड़े जाने माने कलाकार के पास लेकर आ जाता है और कलाकार को इसकी परेशानी बताता है। कलाकार मान जाता है और बोलता है, लॉकेट तो मैं बना दूंगा, लेकिन उसके बदले आपको मुझे 10 लाख रुपए देने होंगे। तो अंबानी इसकी बात मान लेते हैं। ये लड़का भी सांप वाला लॉकेट बनाने में लग जाता है। लेकिन क्या ये लॉकेट बना पाएगा या फिर नहीं, देखने से पहले आप लोग पानी और शराब में से किसको पीना पसंद करोगे? पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ये काम सिर्फ वही करेगा जो पानी को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। तो दोस्तों आखिर में आप लोग देख ही सकते हो ये लड़का कितना मस्त सांप वाला लॉकेट